बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी नाजरीन, मैं अज़ीज़ुर्रहमान आसिफ एसोसिएट्स के प्लेटफॉर्म से हाज़िर हूँ। नाजरीन, मैं इस वक्त जो है ऑर्चर्ड मॉल जो कि बहरिया ऑर्चर्ड फ़ेज़ 4 के फ्रंट पे ये बन रहा है और यहाँ पे जो मेरी अगर लेफ़्ट साइड आप देखें तो यहाँ पे मेन राइवल रोड आपको गाड़ियाँ चलती हुई नज़र आ रही होगी। तो ये बिल्कुल मेन में बन रहा है और ये इसको तकरीबन ये 10 कनाल इसका कवर्ड एरिया है और इसका जो 3 साल का पेमेंट प्लान है, जो अब तकरीबन 1 साल का पेमेंट प्लान रह गया है। इसका नाजरीन जो बेसमेंट है उसमें सारा ग्रोसरी सिस्टम आएगा, जिसमें असलम सुपर मार्ट आएगा और इसका जो ग्राउंड फ्लोर है वो तकरीबन तैयारी के करीब है। तो यहाँ पे मिक्स ब्रांड्स आएंगे, यहाँ पे बाटा आएगा, यहाँ पे इंजन आएगा, यहाँ रानी आएगा, शर्ट एंड टाई आएगा, बेशुमार ब्रांड जो इस कंपनी के जो क्यूलिंग्स कंपनी इसको बनाने जा रही है उसके अपने तकरीबन 10-12 ब्रांड्स हैं जो वो ख़ुद भी इसमें बिज़नेस करेंगे। ये सबसे बेहतरीन चीज़ होती है कि मॉल बनाने वाला, जो बिल्डिंग बनाने वाला, उसका भी उसके अंदर कोई बिज़नेस इंटरेस्ट हो ताकि वो अपने बिज़नेस को भी परवान चढ़े। जब उसका बिज़नेस परवान चढ़ेगा तो लाजमी बात है फिर हमारा भी चढ़ेगा। तो इसमें इनका बहुत एक्सपीरियंस है। ग्राउंड फ्लोर पे मिक्स ब्रांड आएंगे, इसमें नेशनल इंटरनेशनल सारे ब्रांड आएंगे, काफ़ी हद तक ब्रांड आएंगे। और इसका जो फर्स्ट फ्लोर है वहाँ पे वेडिंग अरीना यहाँ पे लॉन्च किया गया और इसका सेकंड फ्लोर है यहाँ पे किड्स अरीना लॉन्च किया गया है। जो थर्ड फ्लोर है नाजरीन, यहाँ पे जो अशद ज़रूरत है जिस मार्केट की, वो आईटी मार्केट यहाँ पे थर्ड फ्लोर पे लॉन्च की गई है। आईटी मार्केट के लिए यहाँ से अगर किसी को लैपटॉप, कंप्यूटर या मोबाइल फ़ोन, अच्छा मोबाइल फ़ोन ख़रीदना होता था, उनको हफीज़ सेंटर या हार रोड जाना पड़ता था, जिसके लिए पूरा दिन ज़ाया हो जाता था। तो नाज़रीन, यहाँ पे जो इसकी सराउंडिंग में आबादी है वो इसको काफ़ी इसका भरपूर फ़ायदा उठाएगी। सराउंडिंग में क्या क्या आबादी है, राइवेंट सिटी है, फिर ये तकरीबन पूरा बहरिया ऑर्चर्ड है, इसके 4 फेजेज़ हैं, इसकी आबादी इसको टच करेगी। फिर लेक सिटी की आबादी इसको टच करेगी। फिर अलकबीर टाउन, बेशुमार यहाँ पे सोसाइटीज़ जो बन रही हैं, मिड सिटी भी आ चुकी है, वो भी बनना शुरू होगी इसकी डेवलपमेंट। तो यहाँ पे बेशुमार यहाँ पे फुटफॉल आएगा। तो तीसरे फ्लोर के बाद अगर हम चौथे फ्लोर की बात करें, यहाँ पे होटल अपार्टमेंट्स आ रहे हैं। जो इनकी पॉलिसी है इंस्टॉलमेंट की, वो ये है कि बेसमेंट पे जो रेंट आप इसमें जो शॉप ख़रीदेंगे वो एज ए आप रेंट वसूल कर सकेंगे। वहाँ पे आप अपना बिज़नेस नहीं कर सकते, वहाँ सिर्फ आपको 0.5% आपको रेंट मिलेगा और 3 साल के बाद वो रेंट 25% इंक्रीज़ हो जाएगा। तो यही ये एग्रीमेंट करते हैं, कंपनी एग्रीमेंट करती है। और दूसरे नंबर पे यहाँ पे इस वक्त ग्राउंड फ्लोर में कुछ चीज़ें, अच्छी चीज़ें भी हैं जो अवेलेबल हैं और फर्स्ट फ्लोर पे भी हैं और सेकंड फ्लोर पे भी हैं। तो लिहाजा आप इसे देखें और इसको समझें। और अगर आप इसकी मज़ीद मालूमात लेना चाहते हैं, मेरा व्हाट्सएप नंबर नीचे चल रहा है, आप इसमें क्वेश्चन भी कर सकते हैं, वॉइस मैसेजेस भी कर सकते हैं। और इसके अलावा क्यों इसकी भी किसी भी प्रोडक्ट के बारे में आप, जैसे ईस्टर्न विला हो गया, सफारी विला हो गया, कुछ भी हो गया, उसकी भी मालूमात आप मुझसे ले सकते हैं। करंट मालूमात इंशाल्लाह आपको मिलेंगी। तो नाज़रीन, इस वक्त ये ख़रीदने का मौका है। इसमें ख़रीदारी का ये तरीक़ाकार भी ओवरसीज़ क्लाइंट के लिए कि आप वहाँ बैठे इसको पसंद करें और इनका जो कंपनी का जो अकाउंट है वो अकाउंट नंबर आपको सेंड कर दिया जाएगा। उसमें आपने इसमें 30% आपने डाउन पेमेंट जो सेंड करनी है। उसके बाद आपने 2 तस्वीरें और आईडी कार्ड की कॉपी मुझे देनी है। उसके बाद नॉमिनी की आईडी कार्ड की कॉपी आपने देनी है। तो जब आप वो पेमेंट यहाँ सेंड कर दें तो उसकी स्लिप मुझे आप सेंड करेंगे तो मैं आकर यहाँ पे आपकी फ़ाइल बनवा दूँगा। और ये इसका तरीक़ाकार है, आसान तरीक़ाकार है। आप इसको देखें, समझें। बेहतरीन इस वक्त मौका है इसको ख़रीदने का, यहाँ इन्वेस्टमेंट करने का, क्योंकि आपने इंस्टॉलमेंट पे एक चीज़ लेनी है। हाँ, अगर कैश पे इसकी ख़रीदारी करते हैं उसमें कुछ % डिस्काउंट भी है। इसके अलावा 0.5% ये रेंट भी
इसकी पॉलिसी है, रेंट अदा करते हैं जब तक आपको इसकी पोजेसन नहीं दी जाती। तो लिहाजा इसका जो काम है वो तेज़ी से जारी है। आपके सामने मेरी बैग पे ये काम भी हो रहा है और नीचे ये असलम सुपरमार्ट के रैक्स भी लग चुके हैं। तो नाज़रीन, यहाँ पे मैं थोड़ी सी वजाहत करता जाऊँ कि इनके जो चेयरमैन हैं अंजुम वट्टू साहब ने कहा था कि इसका जो असलम सुपरमार्ट है वो शुरू होने जा रहा है, जिसका डेट गुजर चुकी है। तो जब मैं उनसे मिला कि मैंने कहा सर ये क्लाइंट पूछ रहे हैं कि आपने यहाँ असलम सुपरमार्ट लॉन्च करना था, अभी तक वो लॉन्च नहीं हुआ। तो उन्होंने मुझे जो वजह बताई कि ऊपर जो है इस वक्त काम हो रहा है, हमने इस लिहाज से नीचे जो शेड भी डाला था ताकि अंदर जो क्लाइंट ख़रीदारी के लिए ग्रोसरी स्टोर के लिए जब आएंगे तो ऊपर से कोई चीज़ गिर सकती है, उनको लग सकती है। तो लिहाजा इस सूरत में थोड़ा सा हमने इसको डिले किया है। ये इंशाल्लाह न्यू साल जो चढ़ रहा है अल्लाह के फजल व करम से, उसमें आने वाले पहले महीनों में इंशाल्लाह ये असलम सुपरमार्ट भी यहाँ पे शुरू हो जाएगा। यहाँ पे फुटफॉल अभी से आना शुरू हो जाएगा इंशाल्लाह। और नाज़रीन, मुझे ख़ुसूसी तौर पे अपनी दुआओं में याद रखें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें और मेरे चैनल को शेयर भी करें और मुझे अपनी दुआओं में याद रखें। जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Just be